हेलो दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए खुशबू रसोई की चैनल को और बेल आइकॉन को दबाएं डिलीशियस एंड टेस्टी रेसिपी सबसे पहले देखने के लिए। वेलकम टू माय चैनल खुशबू रसोई की। आप सभी को खुशबू रसोई की चैनल की तरफ से वेरी वेरी हैप्पी न्यू ईयर। आज मैं अपने एक व्यूअर की रिक्वेस्ट पे, जिनका नाम सौम्या जी है, शाही पनीर की रेसिपी बनाने जा रही हूँ। उनकी दूसरी रेसिपी चिकन टिक्का मसाला की भी रेसिपी बहुत जल्द लॉन्च करूंगी। तो आए देखें, शाही पनीर बनाने के लिए हमें किन चीजों की जरूरत है। तेज पत्ता, लौंगी मिर्च और 2-3 कश्मीरी मिर्च, काली मिर्च दरदरी पीसी हुई, लौंग, शाही जीरा, छोटी इलायची, दालचीनी और एक बड़ी इलायची, ऑनियन का पेस्ट, शाही पनीर मसाला, हरी मिर्ची का पेस्ट, अदरक लहसुन का पेस्ट, टमाटर का पेस्ट, मिल्क, रेड चिली पाउडर, बटर, हल्दी, पिसा हुआ काजू, पनीर, दही, नमक और क्रीम। मैंने पहले से ही गैस ऑन करके गैस पर कढ़ाई रखी हुई है। कढ़ाई में सबसे पहले हम बटर डालेंगे। गैस को स्लो फ्लेम पे रखें। अब हम इसमें सारे ड्राई मसाले डालेंगे। सबसे पहले शाही जीरा, हरी इलायची, तेज पत्ता, अक्खी लाल मिर्च को हम तोड़ के डालेंगे। दालचीनी, बड़ी इलायची, लौंग, काली मिर्च, इन सब को हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मसालों में से तो इतनी मज़ेदार खुशबू आ रही कि मैं आपको बता नहीं सकती। जब आप इसे बनाएंगे तब आपको पता चलेगा इसकी खुशबू का। अब हम इसमें जिंजर गार्लिक का पेस्ट डालेंगे और इसे हल्का ब्राउन करेंगे। अब हम इसमें ऑनियन का पेस्ट डालेंगे। इसे हमने गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, इसे हम लाइट पिंक होने तक ही पकाएंगे। ये देखिए, हमारा ऑनियन का पेस्ट लाइट पिंक हो चुका है। अब हम इसमें काजू का पेस्ट डालेंगे और इसे भी थोड़ा भून लेंगे। मैंने काजू और ऑनियन दोनों को अलग अलग डाला था, क्योंकि काजू और ऑनियन को अगर यदि आप एक साथ डालेंगे तो काजू को है जल्दी से हीट लग जाती है, जिससे काजू जो है जल जाता है। तो शाही पनीर में वो टेस्ट नहीं आता जो हमें चाहिए, इसलिए आप इसे अलग अलग ही करके डालें। अब हम इसमें टमाटर का पेस्ट डालेंगे, हरी मिर्ची का पेस्ट, लाल मिर्ची का पाउडर, हल्दी, नमक, इन सब मसालों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मैंने इसमें शक्कर नहीं डाली है क्योंकि मुझे पसंद नहीं है। यदि आपको पसंद हो तो आप डाल सकते हैं। वैसे इसमें हरी मिर्ची का भी इस्तेमाल नहीं होता है। मैंने इसे थोड़ा स्पाइसी बनाने के लिए इसमें हरी मिर्ची का इस्तेमाल किया है। यदि आपको ना पसंद हो हरी मिर्ची तो आप ना डालें। अब हम दही डालेंगे।
दही को मसालों में अच्छी तरह से पकाएंगे जब तक कि दही ऑब्जर्व ना हो जाए मसालों में। मसालों में हमने दही को अच्छी तरह से पका लेना है ताकि हम जब दूध डालेंगे तो इसमें वो दूध जो है फटेगा नहीं। और सबसे पहले मसालों में आप दही ही डालें, पहले दूध ना डालें, इस बात का आप ध्यान रखें। अब हम इसमें क्रीम डालेंगे। मसालों में क्रीम को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें दूध डालेंगे। दूध कढ़ाई की साइड से डालें आप। अब हम इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे। ध्यान रहे गैस आपने स्लो फ्लेम पे ही रखना है। अब हम इसमें पनीर डालेंगे। पनीर को मैंने बॉईल करके डाला है। बॉईल करने का फ़ायदा ये होता है कि पनीर में जो थोड़ा भी खट्टापन होता है वो बॉईल करने से निकल जाता है और पनीर जो है सॉफ्ट हो जाता है। पनीर को बॉईल करते समय मैंने उसमें थोड़ा नमक भी डाला है। अब हम शाही पनीर मसाला डालेंगे। इसे भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप इस शाही पनीर को राइस, रोटी, पराठा, नान किसी के साथ भी खा सकते हैं, तो बहुत ही टेस्टी लगेगा। अब हम इसे 5 मिनट तक ढक के हम इसे पकाएंगे। ये शाही पनीर हमारा रेडी हो चुका है। ये देखिए कितना सुंदर दिख रहा है और खुशबू भी इतनी मज़ेदार आ रही है। अब हम इसे प्लेट कर लेंगे। इस शाही पनीर को हम अब गार्निश करेंगे। मैंने काजू को रोस्ट करके पहले से रखा हुआ था। रोस्ट किए हुए काजू से हम गार्निश करेंगे। अब आप भी रेस्टोरेंट जैसा शाही पनीर घर पे बना सकते हैं। और आपको कोई भी रेसिपी की डिमांड करनी हो तो आप प्लीज़ कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखें और आप इस शाही पनीर को घर पे ज़रूर बनाएं और बताएं कि कैसा बना है शाही पनीर। खुश रहें और अपना ध्यान रखें और मेरे इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।